हे गाइस, जैसे मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ कि क्यूब का फर्स्ट लेयर कैसे सॉल्व करते हैं। आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक भी भर भर के करना। तो चलो फिर पहले हम लोग क्यूब का और स्क्रैम्बल कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग करते हैं फर्स्ट लेयर सॉल्व। जैसे आप देख सकते हो कि क्यूब हो गया पूरा स्क्रैम्बल। जैसे हम आपको पहले बताने जा रहे हैं कि वाइट वाला को फर्स्ट लेयर कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे कि ये वाइट है सेंटर में, वो इधर उधर नहीं जाएगा, बाकी सब ये देखो इधर उधर जा रहा है। तो इसके लिए हम पहले वो वाइट को बनाएंगे एकदम प्लस। इसके लिए प्लस बनाने के लिए आप अच्छे से वीडियो देखो, स्किप थोड़ा भी मत करना। जैसे कि देखो ये वाइट है और ये ऑरेंज है, तो हमको वाइट ऑरेंज ढूंढने का किधर है। वाइट ऑरेंज देखो इसके ऊपर है, इसको एक दफ़ा नीचे करेंगे, फिर यहाँ से नीचे करेंगे, फिर इसको साइड में लिखाएंगे। जैसे वो ऑरेंज ऑरेंज मिल गया और वाइट है, इसको 2 बार ऊपर कर देंगे। और ये देखो अभी अभी ये रेड, रेड को रेड के पास लेके जाने का, वाइट और रेड। तो इसको एक बार नीचे करेंगे और इसको एक बार इधर कर देंगे और इसको एक दफ़ा ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हो वाइट और रेड हो गया है मैच, और ऑरेंज और वाइट हो गया है मैच। अभी हम लोगों को करने का है वाइट और ग्रीन। देखना पड़ेगा वाइट ग्रीन किधर है। वाइट ग्रीन इधर ही है, तो इसको ग्रीन के पास लेके चलने का और इसको 2 दफ़ा ऊपर कर देने का। ये जैसे अपना हम लोग का 3 हो गया है। इसके बाद हमको करने का है वाइट और ब्लू। इसको एक दफ़ा इधर करेंगे, फिर इसको यहाँ से ऊपर कर देंगे एक दफ़ा, फिर इसको यहाँ से ऊपर कर देंगे। ये हो गया है। और जैसे ही इसको नीचे लेते वैसे इसको ऊपर कर देने का। हम लोग का प्लस बन गया है, ये कॉर्नर को नहीं देखने का। जैसे हम लोग का प्लस बन गया है, देखो ऑरेंज ग्रीन रेड ब्लू से हो गया पूरा मैच। अभी हम लोग को बनाने का साइड वाला। इसके लिए हमको साइड देखना पड़ेगा। जैसे कि ऑरेंज और ग्रीन है, तो हमको देखना पड़ेगा ऑरेंज ग्रीन किधर है। जैसे अपना ग्रीन और ऑरेंज और वाइट, इसको नीचे लेके आने का, ऑरेंज और ग्रीन वाइट के नीचे। इसको फिर मैच करने का इसके ऊपर से 1 2 3 4। इसका लेयर का नाम है लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट। देखिए आप देख सकते हो कि हो गया ये मैच। और ऐसे ही दूसरा करने का, ये देखो मैच नहीं है, इसको करने का। फिर ग्रीन और रेड और वाइट को देखने का किधर है, देखते रहो। ग्रीन ग्रीन रेड वाइट इधर ही है, तो इसको एक दफ़ा नीचे करेंगे, एक दफ़ा इधर घुमा देंगे, इसको ऊपर कर देंगे। तो इसको ग्रीन रेड वाइट किधर लेके चलने का, फिर वही फॉर्मूला लगाने का लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट। ये एक बार में भी लगता है, 2 बार में भी लगता है, कभी कभी 3 बार भी लग जाता है। तो इसे वैसे ही लेके जाने का, ब्लू ऑरेंज और वाइट इसको लगाने का। देखो ये ब्लू ऑरेंज वाइट है, इसको इसके नीचे लेके जाने का, फिर वही फार्मूला लगाने का लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट। जैसे कि हम लोग का ये हो गया है तीनों, बाकी एक ही बाकी है रेड ब्लू वाइट। देखो ये नीचे ही मिल गया, तो वही करने का लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट, लेफ़्ट लेफ़्ट राइट राइट। देखो आप देखिए, जैसे देख सकते हैं कि हम लोग का फर्स्ट लेयर हो गया है सॉल्व। इसके लिए एक बार में नहीं समझेगा, इसको 2 या 3 बार देखना पड़ेगा। वाइट ऑरेंज ग्रीन रेड ब्लू ये सब हो गया आपका। जैसे अपना हम लोग का आधा टी बनना मांगता है, तो ये हो गया। इसका ये सेकेंड लेयर आपको सेकेंड वीडियो में देखने को मिलेगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसके लिए हम चलते हैं, बाय बाय।